Good morning, students. I am Amandeep Kaur, your art and craft teacher. Today we will learn nature study. So turn to page number 11. यहाँ पे तीन फ्लावर हैं, तीनों हमने नेचर स्टडी में कंप्लीट करने हैं। दो तो यहाँ पे पेंसिल शेडिंग के साथ है, एक वाटर कलर के साथ। आज हम पेंसिल शेडिंग से स्टार्ट करेंगे। आर यू रेडी फॉर दिस? हम यूज करेंगे ऑरेंज, पैरेट ग्रीन, डार्क ग्रीन एंड ब्लू कलर। सबसे पहले हम यूज करेंगे सबसे लाइट कलर। यहाँ पे लाइट कौन सा है? ब्लू। सेंटर से स्टार्ट करनी है शेडिंग। शेडिंग हमेशा राइट हैंड से करनी चाहिए, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना चाहिए हैंड के ऊपर। इसके बाद हम यूज करेंगे ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर के साथ हम फ्लावर को आउटलाइन कर लेंगे। आपको पता है लाइट कलर पहले और डार्क कलर बाद में क्यों यूज करते हैं? क्योंकि डार्क कलर लाइट कलर को कवर कर लेता है। समटाइम जब हम लाइट कलर कर रहे होते हैं, कलर बाहर निकल जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कि यहाँ पे चला गया ब्लू कलर। क्या होता है, जो जब हम डार्क कलर करेंगे तो वो कवर हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कि वहाँ पे कलर गलती से फैल गया है। अभी शेडिंग स्टार्ट करते हैं। शेडिंग हम यहाँ से सेंटर से भी स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ से भी। हम सेंटर से स्टार्ट करेंगे। हमेशा यहाँ पे शेडिंग जो होती है डार्क होती है, यहाँ पर लाइट। अब हम इस तरफ से करते हैं। अभी हम यूज करेंगे पैरेट ग्रीन कलर। डार्क ग्रीन कलर।
में चाहे तो आप ब्राउन या फिर ब्लैक कलर से आउटलाइन कर सकते हैं। ये स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो मत करो, कंपल्सरी नहीं। क्लास स्टडी कंप्लीट हो चुकी है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।